गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं एक पीसी बिल्ड करने वाला हूँ मुझे अंडर 1 लाख रुपीज़। तो ये एक अल्टीमेट पीसी बिल्ड है जो आपकी 4K वीडियो एडिटिंग और 1440p अल्ट्रा गेमिंग बड़े आराम से करवा देगा। तो स्टार्ट करते हैं इसके फर्स्ट कंपोनेंट से। तो इसका प्रोसेसर हम यूज़ करने वाले हैं i5-13400F विच कम्स विद 10 कोर्स एंड 16 थ्रेड्स। जो इसका बेस क्लॉक है वो है 2.5 गीगाहर्ट्ज़। जिसका टर्बो बूस्ट क्लॉक जो है वो है 4.6 गीगाहर्ट्ज़ का। इसमें DDR5 और DDR4 रैम दोनों सपोर्टेड हैं। तो आपको जो सी रैम पसंद हो आप लगवा सकते हैं। और बात करें इस प्रोसेसर की कैपेबिलिटीज़ की, तो आप CPU बेस्ड काम जो भी आप करना चाहते हो जैसे कि वीडियो एडिट एक्सेट्रा आप बड़े आराम से कर सकते हो। तो और ये एक 13 जेन प्रोसेसर जो कि मतलब ये लेटेस्ट रिलीज़ हुआ है, ये एक फ्यूचर प्रूफ CPU भी है। तो बढ़ते हैं अब अगले कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो GPU है यहाँ पे हमारा RTX का 4060 Ti विच कम्स विद 8 GB GDDR6 VRAM मेमोरी। तो ये आता है 47,500 रुपीज़ का। और ये अभी लेटेस्ट RTX 40 सीरीज़ का GPU है। तो आपके ग्राफिक डिज़ाइनिंग, GPU रेंडरिंग, गेमिंग एक्सेट्रा आपके सारे काम बड़े आराम से करवा देगा बिना लैग, बिना स्टटर के। और ये RTX 3060 Ti से बेटर है। मैं आपको आगे चल के दिखाऊंगा कि 3060 Ti से कैसे बेटर है। बट ये परफॉर्मेंस के मामले में RTX 3060 Ti से कहीं ज़्यादा आगे है। इसके बात करें कुछ टेक्निकल स्पेक्स की, जो इसमें पूरा कोड आती हैं दैट इज़ 4352। इसका बूस्ट क्लॉक है 2500 चुका हूँ। तो बढ़ते हैं इसे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो रैम हमने यहाँ पर यूज़ किया कोर्सर वेंजेंस 16 GB डुअल चैनल रैम, यानी कि 8 GB की 2.6, जो कि क्लॉक्ड है 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे। अगेन हमारा बजट 1 लाख है। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा तो आप DDR5 रैम विद ऑन 4800 मेगाहर्ट्ज़ ले सकते हैं। वैसे ये रैम भी बहुत अच्छी है। डुअल चैनल रैम है तो आपको परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं आएगी। सिंगल चैनल रैम होती तो हाँ हमारी परफॉर्मेंस गिरती, लेकिन ये डुअल चैनल रैम है तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगी आपके ओवरऑल सिस्टम परफॉर्मेंस में। बढ़ते हैं यहाँ पे हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो मदरबोर्ड हमने यहाँ पे यूज़ करा MSI का Pro B660M मदरबोर्ड विच इज़ सपोर्टेड DDR4 रैम। और इसमें PCI 4.0 M2 Gen 3 SSD का भी स्लॉट है, यानी कि आप Gen 3 SSD आराम से लगा सकते हैं। और ये B660 सीरीज़ में बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। 10,000 रुपीज़ में बेस्ट मदरबोर्ड है ये B660 सीरीज़ में। इसमें इंटेल 13 जेन प्रोसेसर आराम से कंपेटेबल है, आपको कोई कंपेटेबिलिटी इश्यूज़ नहीं आएंगे। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो SSD हमने यहाँ पे चूज़ करी क्रूशल की P3 1 TB PSLE 3.0 NVMe M.2 SSD। 1 TB इसलिए चूज़ करी क्योंकि जैसे कि अगर आप एक गेमर हो तो आपको COD की गेम्स अगर आपको पसंद है, COD, वॉरजोन, ब्लैक ओपस, कोल्ड वॉर या वैनगार्ड, तो वो 200 GB से कम की तो होती नहीं है। और आप ऐसी 3-4 गेम ही डालोगे तो आपकी पूरी स्टोरेज ख़त्म। इसलिए 1 TB मैंने चूज़ करी है ताकि आप वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, प्रोग्रामिंग कुछ भी करते हो तो आपको स्टोरेज की कमी बिल्कुल ना हो। और आगे जाके आप 1 TB से 2 TB एक्सटेंड भी करा सकते हो अगर आपका बजट हो उस बात में। तो 1 TB SSD इन माई ओपिनियन इज़ अ गुड चॉइस। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। बढ़ते हैं यहाँ पे हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ जो कि है पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई में हमने यूज़ करी डीपकूल की PF550W 80+ स्टैंडर्ड पावर सप्लाई, जो कि ओनली 3800 रुपीज़ की है। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो, आप अफोर्ड कर सकते हो, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कोर्सर की 80+ ब्रोंज 550W की PSU। वो उससे थोड़ी बेटर क्वालिटी की होगी, बट 3000 रुपीज़ में दिस इज़ द बेस्ट। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो कैबिनेट में हमने यूज़ करा एंटी स्पोर्ट्स का 220 एयर मिड टावर गेमिंग कंप्यूटर केस। जो इसमें जो है 4 RGB फैंस प्री इंस्टॉल मिलेंगे, जो आगे के 3 और पीछे का एक, ये तीनों चारों RGB फैन होंगे और आपको प्री इंस्टॉल मिलेंगे जब आप खरीदोगे। तो 3600 रुपीज़ में ये एक बेस्ट गेमिंग कैबिनेट केस है। आपको 4 8 GB फैंस मिल रहे हैं और क्या ही चाहिए यार। और बात करें अब हम कि RTX 4060 Ti 3060 Ti से कैसे बेहतर है, तो मैं आपको अभी रिकॉर्डिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि 3060 Ti और 4060 Ti में क्या फ़र्क है। और हाँ, मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, RTX 40 सीरीज़ में DLSS 3 का सपोर्ट है, जो कि 30 और 20 सीरीज़ में नहीं है। तो ऑफकोर्स 40 सीरीज़ के पास एक एडवांटेज है परफॉर्मेंस का। तो आई होप आपको मेरा ये अल्टीमेट पीसी अंडर 1 लाख रुपीज़ पसंद आओ। अगर आपको पसंद आओ तो लाइक करना और इसको शेयर करना, जिसको अपना एक अल्टीमेट पीसी बनवाना हो अंडर 1 लाख रुपीज़, जिसका बजट हो 1 लाख रुपए का। और 1 लाख रुपए में इससे बेहतर पीसी हो ही नहीं सकता।
RTX 40 सीरीज, i5 30 इंजन, ये पूरा पीसी फ्यूचर प्रूफ है। फ्यूचर की सारी गेम है 2K अल्ट्रा सेटिंग्स पे आराम से कराएगा ये, बिना किसी लैग के स्टटर गेम। तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे मेरे अगले पीसी बिल्ड में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड बाय।